समंदर की पकार रात का वक्त था। चांद पूरा था और समंदर बिल्कुल खामोश, जैसे सांस रोककर किसी का इंतजार कर रहा हो। मैं साहिल पर अकेला खड़ा था कि अचानक पानी के अंदर से हल्की सी रोशनी उभरी। वो रोशनी आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आती गई और फिर मैंने वो मंजर देखा जो जिंदगी भर नहीं भूल सकता। समंदर के अंदर एक रास्ता बन गया, बिल्कुल वैसे जैसे पानी मुझे बुला रहा हो। मैं बगैर डरे पानी में उतरा। हैरत की बात यह थी कि मैं डूब नहीं रहा था। पानी मेरे इर्द गिर्द दीवारों की तरह खड़ा था और मैं नीचे समंदर की गहराइयों में चलता जा रहा था। वहां कदी मुजस्मे थे, टूटे हुए मगर बावकार सोने जैसी चमक रखने वाली रेत और बड़ी बड़ी मछलियां जो मुझे देखकर हमला नहीं कर रही थी, बल्कि ऐसे घूम रही थी जैसे मुहाफिज हूं। अचानक मेरे सामने वो आई, एक जलपड़ी आंखों में सदियों की कहानियां, बालों में समंदर की लहरें और आवाज ऐसी जैसे दुआ हो। इसने कहा, Deep in हर these इंसान ancient यहां नहीं आ waters, सकता, find the peace, तुम्हें बुलाया गया next है। harmony मैंने of the पूछा, क्यों? ocean's eternal वो rhythm. मुस्कुराई और बोली, क्योंकि तुम डरते नहीं हो और जो डर से आजाद हो वही समंदर का राज सुन सकता है। अचानक समंदर में हलचल मच गई। एक खौफनाक साया, एक देवकल मखलूक हमारी तरफ बढ़ने लगी। मैं पीछे हटा मगर जलपरी मेरे सामने खड़ी हो गई। उसने अपना हाथ उठाया, पानी रख गया, मखलूक पीछे हट गई और समंदर फिर से खामोश हो Deep गया। in these उसने मेरी ancient तरफ देखा waters, और कहा, find the peace, अब तुम जान next गए हो, harmony of the ताकत शोर में ocean's नहीं, eternal rhythm. खामोशी में होती है। अगले लम्हे में साहिल पर था, सूरज तलू हो रहा था और मेरे हाथ में एक छोटा सा सुनहरी पत्थर था। क्या वो ख्वाब था? मछली और बतख की दोस्ती। एक शांत सी झील थी। झील का पानी इतना साफ था कि नीचे तैरती मछलियां साफ दिखाई देती थी। उसी झील में एक छोटी सी चंचल मछली रहती थी। उसे पानी में खेलना, बुलबुले बनाना और नई चीजें देखना बहुत पसंद था। झील के किनारे एक प्यारी सी बतख भी रहती थी। वह हर सुबह झील में तैरने आती, पानी में गोते लगाती और अपनी मधुर आवाज में बोलती रहती। एक दिन मछली ने बतख को देखा और बोली, तुम कितनी आजाद हो, पानी में भी रहती हो और आसमान में उड़ भी सकती हो। बतख मुस्कुराई और बोली, और तुम कितनी सुंदर हो, पानी के अंदर तुम्हारी दुनिया कितनी रंगीन है जिसे मैं कभी नहीं देख सकती। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई। मछली बतख को पानी के अंदर की